हाय दोस्तों, कैसे हैं आप। हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड के खाजा मिठाई। आइए दिखाते हैं क्या क्या सामग्री है। दोस्तों, सामग्री इस प्रकार है। हमने 10 ब्रेड लिए हैं और ये 2-3 कुटी हुई इलायची है, एक कोकोनट पाउडर है, एक पाव शक्कर है। ब्रेड को काटते हैं, एक साइड का नहीं निकालना है, ऐसे ही काटना है। ऐसे ही हम बाकी के ब्रेड काट लेते हैं। दोस्तों, हमने ब्रेड अच्छे से काट लिए हैं। अब हम ब्रेड को फ्राई करते हैं, साथ में चाशनी भी बनाएंगे। दोस्तों, हम ब्रेड फ्राई करने से पहले चाशनी बना लेते हैं। हम 1 गिलास पानी डाल रहे हैं। अब हम शक्कर डाल रहे हैं। अच्छे से इसको मोटा खूब बनाना है चाशनी। अभी हम कुटा हुआ इलायची डाल रहे हैं। दोस्तों, जब तक ये चाशनी पक रहा है तब तक हम ब्रेड फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों, हमने तेल रख दिए गरम होने के लिए। तेल गरम है। अब हम ब्रेड को फ्राई करते हैं। मीडियम आंच में फ्राई करना है। इसको दोनों तरफ पलट के पकाना है, ये जब तक ब्राउन ना हो जाए। अभी एकदम लाल हो गया। अब हम निकालते हैं। ऐसे ही हम बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, हमने सारे ब्रेड फ्राई कर लिए हैं। दोस्तों, हमारा चाशनी भी तैयार है। अब हम एक ब्रेड को चाशनी में अच्छे से डुबा के निकालेंगे। ऐसे ही हम बाकी के ब्रेड चाशनी में डुबाए रहेंगे। ऐसे ही दोस्तों, हम चाशनी में डुबा लिए हैं। अभी हम ऐसे ही कोकोनट पाउडर लगाएंगे। ऐसे ही हम बाकी के लगा लेते हैं। दोस्तों, ब्रेड की मिठाई बनके तैयार है। दोस्तों, बहुत ही आसान रेसिपी है। बहुत ही कुरकुरा बनता है। ये बहुत टेस्ट रहता है। देखो कितना चाशनी इसके अंदर भी है। बहुत अच्छा है। कैसे कट टूट रहा है, आवाज़ भी आ रही है। बहुत अच्छा रेसिपी है। आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। अगर हमारा रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।